Hello students, I am Parvesh and today I am here to teach you the poem Caged Bird. Caged Bird is written by Maya Angelou, an American poetess. ये जो पोएम है एक अमेरिकन पोएटेस हैं माया एंग्लू, उन्होंने इसको लिखा है। अमेरिका में एक्चुअली क्या होता है कि वहाँ पर जो ब्लैक पीपल हैं और जो वाइट पीपल हैं वो उनमें बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है, बहुत भेदभाव होता है। तो ये एज ए केज बर्ड जो ब्लैक पीपल हैं उनको कहती है। तो क्या अपनी पोएम में उन्होंने लिखा है। माया एंग्लूज पोएम केज बर्ड वाज फर्स्ट पब्लिश इन हर बुक सेकर। सेकर में लिखा गया था व्हाई डोंट यू सिंग, और उसका नाम था व्हाई डोंट यू सिंग। रीड टू नो हाउ द पोएट uses the metaphor of two birds, one free and one caged, to talk about the idea of freedom. freedom के आइडिया, आज़ादी के आइडिया को कैसे वो बताती है इस पोएम के थ्रू। A free bird leaps on the back of the wind and floats down streams. क्या बता रहे हैं कि जो एक फ्री बर्ड होती है वो उड़ती है, उछलती है, ऑन द बैक ऑफ द विंड्स, हवा में, एंड फ्लोट्स डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम्स की ओर क्या करती है, वो फ्लोट करती है, उड़ती है, तैरती है, टिल द करंट एंड्स एंड डिप्स हिज विंग्स इन द ऑरेंज सन रेज, और सूरज की किरणों का आनंद वो लेती है, एंड डेयर्स टू क्लेम द स्काई, और आसमान तक उड़ने का उसको साहस होता है, वहाँ तक उड़ती है वो। लेकिन बट अ बर्ड दैट स्टॉक्स डाउन हिज नैरो केज, लेकिन जो खाली अपने एक नैरो केज पिंजरा जो है उसका एक नैरो केज है, यानी कि छोटा सा पिंजरे में जो कैद है, वो क्या करती है, कैन सेल्डम सी थ्रू हिज बार्स ऑफ रेज, बार्स यानी कि उसकी जो सलाखें हैं और गुस्से में उनके थ्रू वो देख सकती है, वहीं से बैठी बैठी वो बाहर देखती है। हिज विंग्स आर क्लिप्ड एंड हिज फीट आर टाइड। क्यों क्यों ऐसा करती है, क्यों अपने पिंजरे में बैठी रहती है? क्योंकि उसके जो विंग्स हैं उनको क्लिप कर दिया गया है, उनको कुतर दिया गया है, एंड हिज फीट आर टाइड, उसके पैर बंधे हुए हैं। सो ही ओपन्स हिज थ्रोट टू सिंग, इसलिए बस वो अंदर बैठी हुई वहाँ केज में बैठी हुई बस अपने सिंग करती है, यानी कि गाती है बस बैठ करके, उड़ नहीं सकती है वो बाहर। द केज बर्ड सिंग्स विद अ फेयरफुल ट्रिल, और एक ऐसी म्यूजिकल आवाज़ में गाती है जो फेयरफुल है, फेयरफुल साउंड में वो गाती है। ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्ग्ड फॉर स्टिल एंड हिज ट्यून इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल, और उसकी जो ट्यून है, उसकी जो आवाज़ है, बहुत दूर की जो हिल्स हैं उन पर भी उसको सुना जा सकता है। फॉर द केज बर्ड सिंग्स फॉर फ्रीडम, क्योंकि जो केज बर्ड है, जो पिंजरे में बंद चिड़िया है, जो स्लेव्स है, यानी कि वो उनकी आवाज़ जो होती है वो फ्रीडम के लिए गाते हैं कि उनको फ्रीडम मिल जाए, उसकी चाहत फ्रीडम पाने की होती है। द फ्री बर्ड थिंक्स ऑफ अनदर ब्रीज एंड द ट्रेड विंड्स सोव थ्रू द साइनिंग ट्रीज, जो फ्री बर्ड होती है थिंक्स ऑफ अनदर ब्रिज, वो दूसरे हवा के झोंके का इंतजार करती है, दूसरा अगस्त हवा का आएगा। एंड द ट्रेड विंड्स सोव्ड थ्रू द साइनिंग ट्रीज, और उस हवा को जो साइनिंग ट्रीज से होते हुए आएगी। एंड द फैट वॉर्म्स वेटिंग ऑन अ डाउन ब्राइट लॉन, और जो एक फैट वॉर्म्स जो उसका इंतजार कर रहे होते हैं उनको वहाँ से उठाएगी वो डाउन ब्राइट लॉन, ब्राइट लॉन में जो चमकीले चरागाहों में है। एंड ही नेम्स द स्काई ही जॉन, और वो अपने आसमान को अपना नेम खुद देती है। बट अ केज बर्ड स्टैंड्स ऑन द ग्रेव ऑफ ड्रीम्स, लेकिन जो एक केज बर्ड है बस वो तो सपने देखती है। हिज शैडो साउट्स ऑन अ नाइटमेयर स्क्रीम, और उसकी जो शैडो है, उसकी जो परछाई है, साउट्स, वो भी चीखती है उन्हें नाइटमेयर स्क्रीम, जो वो नाइटमेयर यानी कि जो डरावना सपना होता है उस पर स्क्रीम करती है, चीखती है। हिज विंग्स आर क्लिप एंड हिज फिट आर टाइट, क्योंकि उसके पर बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, पर क्लिप्ड हैं, उसके परों को काट दिया गया है। सो ही ओपन्स हिज थ्रोट टू सिंग, इसलिए वो अपना गला बस क्या करती है, गाने के लिए बस बोल सकती है वहाँ बैठ करके वो आज़ादी के लिए। द केज बर्ड सिंग्स विद अ फेयरफुल ट्रिल, और जो एक डर वाली आवाज़ में, ड्रावनी टोन में वो सिंग करती है, गाती है।
ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्ग्ड फॉर स्टिल, उसकी बहुत इच्छा होती है स्थिर रहने की। एंड स्टिल ट्यून इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल, और उसकी जो ट्यून है, उसकी जो आवाज़ है, वो एक दूर वाली पहाड़ी पर सुनी जा सकती है। फॉर द केज बर्ड सिंग्स फॉर फ्रीडम, क्योंकि जो केज बर्ड है वो फ्रीडम के लिए गाती है, वो फ्रीडम के लिए गाती है। तो इस कविता में यही, इस पोएम में यही बताया गया है पोइटस के द्वारा कि कैसे जो पिंजरे वाली चिड़िया है उसको आज़ादी की रहती है, जबकि जो चिड़िया आज़ाद है बस वो तो कहीं भी घूम सकती है, जहाँ मर्जी वहाँ आ जा सकती है, उसके लिए सब खुला हुआ है। लेकिन जो पिंजरे की चिड़िया है बस वो दुखी रहती है, दुखी होकर अंदर बैठ करके बाहर देखती है और वो सिर्फ गाती रहती है आज़ादी के लिए।